नमस्कार दोस्तों। क्या हो अगर एक कार के ऊपर हम रोड रोलर चला दें। मतलब हमने मूवीज में बहुत बार ऐसे सीन तो देखे हैं जब बहुत सारी शराब की बोतलों के ऊपर रोड रोलर चलाया जाए। पर क्या हो अगर हम एक कार के ऊपर रोड रोलर चलाएं। तो इसका एक्सपेरिमेंट अपने प्यारे क्रेजी एक्सवाईजी ने किया है। तो इसके लिए उन्होंने अल्टो का यूज़ किया और उसके ऊपर पहली बार रोड रोलर चलाई। जब पहली बार रोड रोलर चढ़ाई तो वो इतनी अच्छे से नहीं चढ़ पाई, पर जब वो दूसरी बार चढ़ाई तो ओ माय गॉड, इस गाड़ी का तो कचुमरी बन गया और साथ साथ रोड रोलर का आगे वाला पहिया भी टूट गया। ये बहुत ही अमेजिंग था और थोड़ा सा निराशा वाला भी, क्योंकि इसमें रोड रोलर का आगे वाला पहिया टूट गया। तो ऐसे ही अमेजिंग फैक्ट्स के लिए हमारे चैनल को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और प्लीज़ बेल नोटिफिकेशन भी ऑन करें। थैंक यू।